साहू पाली किली घोरावल गल्ला मंडी 3 मंजिला मकान है। किचन, लैट्रिन, बाथरूम, इलेक्ट्रीशियन वर्क और प्लम्बर वर्क का सारा काम इसमें कंप्लीट हो रहा है धीरे धीरे। डाइवर्टर बेसिन लगेगा। शावर का ताज़ा पानी का ये डाइवर्टर है। ये कमोड लगेगा यहाँ पे। ये एमसीबी को सेट कर दिया गया है। और ये तीसरे मंजिले से दूसरे मंजिले पे उतरते हुए 2 वे की, ये 2 वे का बोर्ड है, स्विच बोर्ड।